टॉप 6 इंटरेस्टिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, आपको जानकर हैरानी होगी कि हिप्पोपोटामस नाम का यह जानवर का दूध गुलाबी रंग का होता है। फैक्ट नंबर 2, रेजियो डिजाइन डबल एक्स चॉपर नाम का यह बाइक दुनिया का सबसे लंबी बाइक है। इसकी लंबाई 33 फीट हो। फैक्ट नंबर 3, जापान के चावल के खेतों में किसान कुछ इस प्रकार के डिजाइन बना देती है। फैक्ट नंबर 4, योगी नाम का यह कुत्ता दुनिया का एकमात्र ऐसा कुत्ता है जिसकी शक्ल इंसानों जैसी दिखती है। फैक्ट नंबर 5, ट्रांसपेरेंट ब्लू टैंक नाम का यह फिश एकमात्र ऐसी मछली है जिसके आर पार देखा जा सकता है। फैक्ट नंबर 6, दोस्तों आपको किस उम्र में पता चला था कि आईपीएस का फुल फॉर्म इंडियन पुलिस सर्विस होता है?